नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने YouTube चैनल में। और आज आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूं मैं। ये वीडियो आप सभी के मोटिवेशन के लिए है। जो भी कैंडिडेट अपने टाइपिंग टेस्ट में फंसे हुए हैं वो इस वीडियो को देख के मोटिवेट हो सकते हैं और टाइपिंग स्पीड अपना इंक्रीज कर सकते हैं। आप देखेंगे वीडियो में कि टाइपिंग टेस्ट जो है एक कॉम्प्लिकेटेड टास्क नहीं है, बहुत ही ईजी होता है टाइपिंग करना। तो आज हम इस ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट को लेंगे और स्कोर कितना आएगा ये भी मैं नहीं जानता हूँ। तो चलिए वीडियो में मेरे साथ बने रहें और देखते हैं कितना स्कोर इसमें आता है। तो टाइपिंग शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट रहा है ये रहे 55 वर्ड्स पर मिनट। तो हाँ जी हाँ, थोड़ी मिस्टेक्स हुई हैं टाइपिंग में, पर आप देख सकते हैं कितना इजी टास्क है ये। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी अपने टाइपिंग टेस्ट के लिए मोटिवेटेड हुए होंगे। अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए किसी फील्ड में तो आप बता सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।